أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. So I welcome you all to this DL mode again. As you already know that because of this surge in COVID-19, the third wave, the whole of the country and rather than even our neighbor, they are in a very disturbed mode. So that's why we have closed our institution and shifted to the DL mode. And we really hope that you people are following the SOPs at your home. And because of this shift, you know that we have to switch to adopt a, such a mode that should be suited to all of you. And as far as myself is concerned, I've been experiencing different mode of online teaching, which include the synchronous mode, the asynchronous mode, and this hybrid mode as well. So out of all these three modes, my experience say that this recording mode is a lot better mode, and the teaching student has the liberty to watch these lectures at their own comfort, whenever they want, whenever they need, whenever they have the time, whenever they have the good internet speed, they can download the lecture, they can watch the lecture with a cup of tea at their own comfort. So this particular course is the Soil Mechanics 2 course. As you already know that we have taken 2 to 3 classes in the face-to-face mode, but I have decided just the introduction part, I have skipped that part in the recording session. I'll be starting from the lecture 2, right? So today's lecture is, as you know, that the course code is CE324, and this is the lecture number 2. As far as the lecture number 1 is concerned, that has already been delivered in the FTF mode, and that was all about the introduction of this particular course. And in today's topic lecture, inshallah, we'll be discussing the Mohr circle and the failure theories. So this is a pretty long lecture, and inshallah we'll be dividing this lecture into 3 or 4 parts. So one particular part would be of length of maximum, let's say about 25 to 30 minutes. I will not be taking too long in one particular, you can say, part. So this would be in 3 or 4 parts, so don't worry about this thing. So the topic is long, but we will be dividing this particular topic into different segments. So as far as the normal and stresses, because we were discussing the stresses in soil. So as we have already studied, the normal and shear stresses in beam, shafts and bars can be calculated from the basic formulas discussed in structural subject. Like you have seen that mechanics of solid course, people have already studied, you have studied the engineering mechanics course as well. So the normal and shearing stress ka jo concept hai, wo aapne wahan kafi zyada detail mein discuss kiya hai aur kafi zyada aapne seekha hai. So wo jo uske formulas hain, those formulas can be calculated from the basic formula jo hai, jaise ki aap flexure formula hai, ye agar aap dekhenge, stresses in beam can be calculated given by the flexure and the shear formula. Shear aur flexure formula se aap usko calculate kar sakte hain. Jaise ye aap dekh rahe hain ki ye this particular formula is the flexure formula. ठीक है, और ये जो फार्मूला है ये शेयर का फार्मूला है. तो ये फार्मूले के जरिए से हम नॉर्मल शेयरिंग स्ट्रेसेस तो कैलकुलेट कर सकते हैं. एंड द स्ट्रेसेस इन द शाफ्ट, अगर आपके पास टॉर्जनल है तो टॉर्जनल स्ट्रेसेस को हम TR(T)J से कैलकुलेट कर सकते हैं. तो ये तो फार्मूले वो है फार्मूले है जो कि आपने बीम्स के अंदर देखे हैं, लेकिन जो सॉइल के अंदर स्टोरी आ रही है वो जो कंसेप्ट बीम्स के स्ट्रेसेस के हैं वो कंसेप्ट आप देखेंगे कि हमने सॉइल के अंदर भी इसको यूटिलाइज करना होगा. अब हम कैसे करेंगे, तो उसके लिए मैंने इसलिए इनिशियल पार्ट जो है, ये पोर्शन जो है वो मैकेनिक्स ऑफ सॉलिड से कंटेंट लिया है, ताकि आपका एक जो वो टेम्पो है दैट वो मेंटेन रहे. ठीक है, तो इसलिए जो इनिशियल कंसेप्ट है, ये जो फर्स्ट पार्ट आप देखेंगे, इस फर्स्ट पार्ट में हमारा मोस्टली जो होगा, एक या दो पार्ट जो इनिशियल होंगे वो उसमें हम अपने जो ओल्डर कंसेप्ट है वो बी रिवाइजिंग ऑल दोस कंसेप्ट, so that you should get in a particular tempo where you should be able to understand all those concepts that would be inshallah delivering in the soil mechanics part. ठीक है जी, तो ये अगर आप इनको, अगर ये फिगर है आपने यकीनन देखी भी होगी अपने उसमें, कि अगर हम बीम के ऊपर फ्लेक्चुरल स्ट्रेसेस आते हैं तो हम उसके डिस्ट्रीब्यूशन को इस तरीके से शो कर देते हैं. ठीक है, कि नॉर्मल और शेयरिंग स्ट्रेसेस के फॉर्म में, और जो शेयरिंग स्ट्रेसेस हैं वो अगर आप जानते होंगे, अगर आपने पढ़ा होगा, तो शेयरिंग स्ट्रेसेस की डिस्ट्रीब्यूशन इस तरीके से हो जाती है, और जो टॉर्जनल स्ट्रेसेस है वो आपके पास शाफ्ट के अंदर, ये यकीन मैकेनिक्स वाली मान में आपने पढ़ा होगा. तो ये जो तीन फार्मूले मैंने ऊपर लिखे हुए हैं, कि सिग्मा इज इक्वल टू एम बाय अपॉन आई, दिस इज द फ्लेक्चर फार्मूला, वेरी नॉन वेरी पॉपुलर, एंड दिस इज द शेयरिंग स्ट्रेस फार्मूला विच इज वी क्यू अपॉन आई बी. इसकी क्या क्या चीजें हैं उसके बारे में हम डिटेल में भी नहीं जा रहे, बिकॉज दैट इज बियॉन्ड द स्कोप ऑफ पर्टिकुलर, हमारा जो सब्जेक्ट है इसके स्कोप से निकल के है वो चीज. और फिर जो टॉर्जन फार्मूला है वो टी आर अपॉन जे है,
ठीक है। तो यहाँ जो कहने की बात है कि ये जो तमाम के तमाम फार्मूलाज हैं, ये फार्मूलाज हमने बीम के अंदर पढ़े हैं, अब इसकी एप्लीकेशन ओवर द सॉइल मैकेनिक्स आने वाली है, ठीक है। तो हम उसकी जो एप्लीकेशन है इंशाल्लाह उसको हम देखेंगे किस तरीके से आती है। तो द स्ट्रेसेस कैलकुलेटेड फ्रॉम दीज फार्मूलाज एक्ट ऑन क्रॉस सेक्शंस ऑफ द मेंबर, ठीक है। अब ये जो स्ट्रेसेस आ रहे हैं ये एक पर्टिकुलर उसके ऊपर आ रहे हैं। अगर आपने बीम को देखा है तो बीम के एक नॉर्मल उसके ऊपर आ रहे हैं, अगर आपने शेयरिंग के अंदर देखा है तो शेयरिंग के टॉप और बॉटम के ऊपर आ रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो स्ट्रेसेस की डिस्ट्रीब्यूशन है, ये स्ट्रेसेस की डिस्ट्रीब्यूशन पर्टिकुलर सेक्शन के ऊपर है। अब हम करना क्या चाह रहे हैं, सॉइल के अंदर हम ये देखना चाह रहे हैं कि ऐसे कौन से प्लेन आएंगे और जिसके ऊपर जो स्ट्रेसेस की डिस्ट्रीब्यूशन है वो मैक्सिमम हो जाएगी, ठीक है। जहां जहां कहीं नॉर्मल स्ट्रेसेस मैक्सिमम हो सकते हैं, जहां कहीं शेयरिंग स्ट्रेसेस मैक्सिमम हो सकते हैं। और जैसे आप सॉइल के अंदर जानते हैं कि जो सॉइल के अंदर जो शेयरिंग स्ट्रेसेस जो होते हैं वो दे प्ले अ वेरी वाइटल रोल, ठीक है, इन जो उसका जो फेलियर क्राइटेरिया डिटरमिन करने में, जो उसका पर्टिकुलर स्लोप स्टेबिलिटी वगैरह हम कैलकुलेट कर रहे होंगे, तो वहां उसकी जो ये कंट्रीब्यूशन होगी इन स्ट्रेसेस की या उन प्लेन की जो कैलकुलेशन होगी, दैट वुड बी ऑफ वेरी एटमोस्ट इंपॉर्टेंट। सो व्हाट वुड वी बी डूइंग, हम क्या कर रहे होंगे, हम ये नॉर्मल और शेयरिंग स्ट्रेसेस को लेकर के हम ऐसे प्लेन को तलाश करेंगे कि जिस प्लेन के ऊपर हमारे पास नॉर्मल स्ट्रेसेस मैक्सिमम होंगे, जिस प्लेन के ऊपर हमारे पास शेयरिंग स्ट्रेसेस मैक्सिमम होंगे। अब इस प्लेन की जो तलाश है, इस प्लेन की तलाश दो तरीकों से हो सकती है। वन इज द मैथमेटिकल मेथड, जिसको मैं भी आगे चल के आपके लिए एक्सप्लेन करने वाला हूँ, एंड वन मेथड इज द मोहर सर्कल। हमारा जो मेन टारगेट है, जिसको हम एम करना चाह रहे हैं, वो मोहर सर्कल है। हम मोहर सर्कल को इंशाल्लाह आफ्टर ये जो मैथमेटिकल डेरिवेशन है वो हम देखेंगे, उसको हम लाइटली मोड में लेकर के चलेंगे, विल नॉट बी डिस्कसिंग दैट टू मच इन डिटेल, ठीक है। हम मोहर सर्कल को इंशाल्लाह बहुत ज्यादा हम उसको डिटेल के अंदर जाकर के देखेंगे कि किस तरीके से मोहर सर्कल कंस्ट्रक्ट हो रहा है, किस तरीके से मोहर सर्कल से हम अपने जो है वो प्लेन को निकाल सकते हैं, जिस प्लेन के ऊपर हमारे पास स्ट्रेसेस मैक्सिमाइज आ रहे हैं, मिनिमम आ रहे हैं, राइट। तो हमारा आपको जो लाइन ऑफ एक्शन पता चल रहा है वो ये है कि फ्रॉम द आवर प्रीवियस नॉलेज ऑफ स्ट्रेसेस एंड स्ट्रेन, इंशाल्लाह व्हाट विल वी बी डूइंग, हम ये कर रहे होंगे कि हम अपना ये ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ स्ट्रेसेस को देखेंगे कि किस तरीके से हम ट्रांसफॉर्मेशन कर सकते हैं अपने गिवन स्टेट ऑफ द स्ट्रेस से, ऐसे प्लेन को हम ढूंढ सकते हैं जहां हमारे पास स्ट्रेसेस यूनिक हो, ठीक है। वो यूनिकनेस हम देखेंगे कि क्या क्या यूनिकनेस हो सकती है जिसको हम यहाँ ले सकते हैं, ठीक है। और फिर उस मैथमेटिकल, क्योंकि मैथमेटिकल डेरिवेशन बाज़ औक़ात स्टूडेंट फाइंड इट वेरी डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड ऑल दिस मैथमेटिकल डेरिवेशन, देन वी लुक कि भाई वेदर देर आर वेज, ग्राफिकल वेज, वेयर वी कैन सिंपली ड्रॉ थिंग्स एंड वी कैन कैलकुलेट आवर ओन क्वांटिटीज ऑफ आवर ओन इंटरेस्ट। सो डेफिनेटली देर आर वेज, एंड वन ऑफ दैट वेज इज द मोहर सर्कल। और फिर उस मोहर सर्कल की जो एप्लीकेशन में फिर पोल मैथड है, दूसरा मैथड है, वो हम उसको लेकर के चलेंगे। So we'll begin our analysis of stresses and strain by discussing method for finding the normal and shear stresses acting on an inclined section cut through a member. ठीक है, अब ये अगर आप इसको देखेंगे तो हम एक ऐसे stresses और strain को हम analyze करने जा रहे हैं to finding the normal and shearing stresses. अब वो normal और shearing stresses कहाँ act कर रहे हैं? They are acting on inclined section. And where exactly that inclined section is, that particular inclined section is cut through that particular member. अब अगर आपके पास वो बीम था तो आपने बीम में अगर आपने देखा होगा तो आपने पहले बिल्कुल ये एक नॉर्मल मेंबर लिया हुआ था। हमने कहा नहीं भाई, हमारे पास जो क्रैक्स आ रहे हैं वो क्रैक्स इंक्लाइंड फॉर्म में आ रहे हैं, ठीक है। तो अगर मैं आपको ये ड्रॉ करके बताऊं तो हमारे पास जो क्रैक्स आ रहे थे तो अगर आपने देखा होगा तो नॉर्मली हमारे पास अगर ये आपके पास एक बीम हम ड्रॉ करते हैं, मैं बीम को लेकर इसलिए चल रहा हूँ बिकॉज नॉलेज ऑफ आपके जो स्ट्रक्चर के सब्जेक्ट हैं वो आपने ज्यादा पढ़ लिए हैं, तो उसी कंसेप्ट को लेकर के चलने, क्योंकि हम बार बार कह चुके हैं कि जो इंजीनियरिंग है इंटर रिलेटेड सब्जेक्ट्स के ऊपर है, तो ठीक है। तो अगर ये एक बीम है और बीम के ऊपर आपने ये लोडिंग लगा रखी है, ठीक है, बिकॉज ऑफ दिस लोडिंग लेट सपोज दिस पर्टिकुलर बीम इज सिंपली सपोर्टेड बीम, ओके, और इसके ऊपर जो क्रैक्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, आप जानते हैं कि जो शेयरिंग में क्रैक्स प्रोड्यूस होते हैं वो यू इंक्लाइंड होते हैं, और यहाँ जो क्रैक्स प्रोड्यूस होते हैं वो यू होते हैं। अब अगर ये क्रैक्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, इसका मतलब ये है कि यहां कुछ फोर्सेस इस डायरेक्शन के अंदर आई थी, लेकिन अगर आप विद नॉलेज है, आपका शेयर फोर्स बेंडिंग मोमेंट डायग्राम का नॉलेज है, वो ये बता रहा है कि फोर्सेस आपके पास कैसी है, यहां ये वर्टिकल फोर्सेज है, ये फोर्सेज यहां वर्टिकल फोर्सेज आ रही है, यहां ये थोड़ा यूजफुल होने में ये फोर्सेज अब आपके पास आ रही है वर्टिकल। अब बिकॉज ऑफ द वर्टिकल फोर्सेज, लेकिन स्ट्रेस ये क्रैक्स कैसे प्रोड्यूस हो रहे हैं, क्रैक्स के अंदर इंक्लाइन प्रोड्यूस हो रहे हैं, तो वो इंक्लाइन क्रैक्स क्यों प्रोड्यूस हो रहे हैं, ठीक है, वो इस वजह से प्रोड्यूस हो रहे हैं कि एक सर्टन ऐसे प्लेन है जिसके ऊपर हमारे पास स्ट्रेसेस इस डायरेक्शन में इतने आ रहे हैं कि उसको फेलियर को पास कर रहे हैं। तो दैट इज द रीजन वी आर लुकिंग फॉर फाइंडिंग दोज पर्टिकुलर प्लेन,
जो कि फेल्योर कास कर सकते हैं, या वो ऐसे प्लेन है जिसके ऊपर स्ट्रेसेस की जो इंटेंसिटी है, चाहे वो शेयरिंग स्ट्रेसेस हैं, चाहे वो नॉर्मल स्ट्रेसेस हैं, चाहे वो और टाइप के स्ट्रेसेस, फिर हम देखेंगे कि फेल्योर क्राइटेरिया क्या है पर्टिकुलर मटेरियल के लिए, और उस फेल्योर क्राइटेरिया के लिहाज से फिर हम देखेंगे कि हमारे पास क्या चीजें आती है। ठीक है, तो हमारी जो ये पहले जो पर्टिकुलर चीज थी, ये होपफुली आपकी समझ में आ गई होगी कि ये हम क्या कहना चाह रहे हैं। यहाँ हम कहना ये चाह रहे हैं कि इंक्लाइंड प्लेन हमने ऐसे घूमने हैं जिसके ऊपर आपके पास स्ट्रेसेस जो है वो मैक्सिमम या मिनिमम। सो वी हैव ऑलरेडी डिराइव्ड एक्सप्रेशन फॉर द नॉर्मल एंड शेयर स्ट्रेसेस एक्टिंग ऑन द इंक्लाइंड सेक्शन इन बोथ यूनिएक्सियल स्ट्रेस एंड प्योर शेयर में। अगर आपने मैकेनिक्स सॉलिड वन पढ़ लिया है तो आपने देखा होगा कि हमने इंक्लाइंड प्लेन के ऊपर ओरिएंटेशन के ऊपर हमने नॉर्मल एंड शेयरिंग स्ट्रेसेस फाइंड किए थे। ठीक है, तो वो आप कैसे थे, जैसे ये पर्टिकुलर चीज आपके जहन में होगी कि नॉर्मल एक फोर्स लग रही थी और हमने कहा कि भाई थीटा प्लेन के ऊपर हमने किसको कट किया है एंड वी ट्राई टू फाइंड आउट द नॉर्मल एंड शेयरिंग स्ट्रेसेस ऑन दिस पर्टिकुलर प्लेन। अब इस प्लेन के ऊपर आप देख रहे हैं तो ये नॉर्मल स्ट्रेसेस भी है और ये शेयरिंग स्ट्रेसेस भी है। तो ये भी इनफैक्ट बेसिकली क्या था, ये आपने ट्रांसफॉर्मेशन की थी। किससे ट्रांसफॉर्मेशन की थी, बिकॉज दिस वाज द नॉन और द गिवन स्टेट ऑफ द स्ट्रेस। फ्रॉम दिस गिवन स्टेट ऑफ द स्ट्रेस यू ट्राई टू फाइंड आउट द नॉर्मल एंड द शेयरिंग स्ट्रेस ऑन एन इंक्लाइंड प्लेन। ठीक है, तो दिस वाज फॉर द यूनिएक्सियल। अब जैसे जैसे अगर आप आगे चलेंगे तो फिर आपको बायएक्सियल भी आएगा, आपको ट्राइएक्सियल भी आएगा, तो क्या आप फिर वहां किस तरीके से हम इस ट्रांसफॉर्मेशन को करेंगे। तो ये हमारा इनफैक्ट ये सारा पेन है या जिसको हम टारगेट करने के लिए जा रहे हैं। सो इन एन एनालॉगस मैनर द स्ट्रेसेज ऑन इंक्लाइंड सेक्शन कट थ्रू अ बीम मे बी लार्जर देन द स्ट्रेसेज एक्टिंग ऑन क्रॉस सेक्शन। जो जैसे भी मैंने आपको फिगर ड्रॉ करके बताया था कि नॉर्मल सेक्शन के ऊपर स्ट्रेसेज ज्यादा नहीं हो जरूरी है कि हो, और वो इंक्लाइंड सेक्शन के ऊपर जहाँ शेयरिंग स्ट्रेसेस कास्ट हो रहे हैं, क्रैक्स प्रोड्यूस हो रहे हैं, वहां स्ट्रेसेस हो सकता है कि मैक्सिमम आ रहे हो। तो वो ऐसे कौन कितने डिग्री के ऊपर आ रहे हैं वो प्लेन हमने मालूम करने हैं। टू कैलकुलेट सच स्ट्रेसेस वी नीड टू डिटरमिन द स्ट्रेसेस एक्टिंग ऑन एन इंक्लाइंड प्लेन। ठीक है, तो ऐसे कहने के लिए हमने क्या करना है, वी नीड टू डिटरमिन द स्ट्रेसेस एक्टिंग ऑन एन इंक्लाइंड प्लेन अंडर अ मोर जनरल स्ट्रेस स्टेट नॉन एज द प्लेन स्ट्रेस। अब फिर हम क्या करेंगे, हम एक जनरलाइज स्ट्रेस स्टेट लेंगे जिसको हम कहेंगे कि प्लेन स्ट्रेस है। अब प्लेन स्ट्रेस क्या होता है, तो ये अब आप समझ लें कि वी आर गेटिंग क्लोजर टू द मेन, जो हमारे पास जो जिसकी तरफ हम जाना चाह रहे हैं, जो हमारी मंजिल है आज के लेक्चर की, आज के टॉपिक की, कि मोर सर्कल और हम स्ट्रेसेस इन सॉइल को एक्सप्लोर करना चाह रहे हैं। तो ये इसके लिए ये जो कंसेप्ट ऑफ प्लेन स्ट्रेस है दैट नीड्स योर अटेंशन। I would really like to request you to pay your attention. अगर आप अभी तक थोड़ा बहुत लाइटर मोड में चल भी रहे थे तो अब आप थोड़ा सा घूम लेकर के लेक्चर की तरफ तवज्जो दीजिए कि प्लेन स्ट्रेस क्या है। ठीक है, सो विल बिगिन आर एनालिसिस बाय कंसीडरिंग एन एलिमेंट ऑन विच द स्ट्रेसेस आर नॉन। तो हम क्या कर रहे हैं कि वी आर टेकिंग एन एलिमेंट ऑन विच द स्ट्रेसेस आर नॉन। वी ऑलरेडी नो दिस अप्लाइड लेवल। जिस तरीके से अगर आपने बीम के ऊपर देखा था तो हमने नॉर्मल ये ट्रांसवर्स लोडिंग लगा के शेयर फोर्स बेंडिंग और डायग्राम हमने कहा कि ये हमें नॉन थी। ठीक है, तो यहां क्या कह रहे हैं कि हम ऐसे प्लेन को ले रहे हैं कि जिसके ऊपर हमारे पास स्ट्रेसेस आर नॉन एंड देन वी विल डिराइव द ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन और फ्रॉम दैट गिवन स्टेट ऑफ द स्ट्रेस जो गिवन स्ट्रेसेस हैं फ्रॉम दैट वी विल डिराइव द ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन दैट गिव्स द स्ट्रेसेस एक्टिंग ऑन द साइड्स ऑफ एन एलिमेंट ओरिएंटेड इन डिफरेंट डायरेक्शन। इसको अगर आपने समझना होगा तो हम फिर क्या करेंगे कि हम एक डिफरेंट ओरिएंटेशन के अंदर हम उसको निकालने की कोशिश करेंगे। The stress condition that we encountered in earlier chapter, जो आपने इससे पहले वाले चैप्टर में ये soil mechanics में या दूसरे even subjects में आपने देखा है, when analyzing bar in tension and compression, shafts in torsion and beams in bending are example of state of stress called plane stress. तो ये तमाम की तमाम चीजें अगर आपने देखा हो कि आपने एक प्लेन के अंदर बनाई हुई थी। ठीक है, आपने जो बीम बनाई वो आपने कागज के सफे ऊपर बनाई, कागज के सफाई तो प्लेन, या मैंने एक बीम बनाई तो मैंने व्हाइट बोर्ड के ऊपर बना दी, तो व्हाइट बोर्ड कैसा है, व्हाइट बोर्ड एक प्लेन है। तो ये तमाम के तमाम दीज आर एग्जाम्पल ऑफ प्लेन स्ट्रेसेस, बट एक्चुअली यू नो कि थिंग्स डू एग्जिस्ट इन थ्री डायमेंशन स्टेट। ठीक है, इट हैज द एक्स एक्सिस, इट हैज द वाई एक्सिस, इट हैज द जेड एक्सिस एज वेल, बट नॉर्मली फॉर द एनालिसिस पार्ट वी इग्नोर द थर्ड एक्सिस एंड वी ट्राई टू मेक आवर कैलकुलेशन सिंपलर एंड वी ओनली इंक्लूड द टू प्लेन टू एक्सिस, द एक्स एक्सिस एंड द वाई एक्सिस। अब जो कॉन्सेप्ट है ऑफ अ स्ट्रेस एट अ पॉइंट, इस पर हम थोड़ी बात करना चाह रहे हैं कि बेसिक कंसेप्ट ऑफ स्ट्रेस एनालिसिस द स्टेट ऑफ अ स्ट्रेस एट अ पॉइंट। एक पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर स्टेट ऑफ द स्ट्रेस क्या है। द स्टेट ऑफ अ स्ट्रेस एट अ पॉइंट इज डिफाइंड बाय द स्ट्रेस कंपोनेंट्स एक्टिंग ऑन द साइड्स ऑफ अ डिफरेंशियल वॉल्यूम एलिमेंट दैट इंक्लोजेस द पॉइंट। इस चीज को समझने के लिए ये अगर आप फिगर देखेंगे तो ये एक शाफ्ट मैंने यहां दिखा दी, अगर आपको नजर आ रही है कि नहीं, ये शाफ्ट है। आउट ऑफ दिस शाफ्ट आई हैव जस्ट चूजन अ पर्टिकुलर पॉइंट। ठीक है, और ये जो एलिमेंट आपको ये लार्ज एलिमेंट दिखा रहा है,
या ये जो इधर स्मॉल एलिमेंट है, दिस पर्टिकुलर एलिमेंट वो उस पर्टिकुलर पॉइंट के इनकम्पास हुआ है, उसने उस पॉइंट को लेकर घेरा हुआ है, ठीक है। तो ये चीज थोड़ी समझने की है या कि आउट ऑफ दिस होल शार्क, आउट ऑफ दिस होल सॉइल मास, ठीक है, यू हैव चूजन अ वन पर्टिकुलर सिंगल पॉइंट, एक सिंगल पॉइंट के इर्द गिर्द आपने एक वॉल्यूम एलिमेंट लिया, एंड दैट वॉल्यूम एलिमेंट इज इनफिनिटेसिमली स्मॉल, दैट इज टू स्मॉल, ठीक है, इतना स्मॉल है कि दैट टेंड्स टू जीरो, ठीक है। अब उस स्ट्रेस, उस वॉल्यूम एलिमेंट की साइड जो है, ये एक साइड, दो साइड, तीन साइड, इन साइड्स के ऊपर क्या हो रहे हैं, स्ट्रेसेस एक्ट कर रहे हैं। तो दैट ये जो कंसेप्ट है, ये स्ट्रेस एट अ पॉइंट। अब ये स्ट्रेसेस हमें मालूम होंगे या कैसे मालूम करेंगे, वो मालूम जब हो जाएंगे उस इंफॉर्मेशन से, देन वी विल ट्राई टू फाइंड आउट द स्ट्रेसेस ऑन इंक्लाइन प्लेन, ठीक है। तो ये जो वो वॉल्यूम एलिमेंट था, इस वॉल्यूम एलिमेंट को हम नॉर्मली इस फॉर्म के अंदर दिखाते हैं, जो कि आपने यकीन देखा होगा कि मैंने अपनी जो क्लास प्रेजेंटेशन थी उसके अंदर भी दिखाए हुए थे, और आपने यकीन अपने दूसरे सब्जेक्ट के अंदर भी आपको ये चीज नजर आई होगी। तो जो वॉल्यूम एलिमेंट है वो फिर आपको इस फॉर्म में हम दिखाते हैं। तो दिस इज अ वेरी एग्जेजरेटेड फॉर्म, नॉर्मली दिस इज एट अ पर्टिकुलर पॉइंट, उस पर्टिकुलर पॉइंट के इर्द गिर्द एक वॉल्यूम एलिमेंट है जो कि खुद एक बहुत छोटा सा एलिमेंट है, उस एलिमेंट को हमने एक एग्जेजरेटेड फॉर्म में आपके सामने ये दिखा दिया। आई होप के आप चीज की नजाकत को समझ पा रहे हैं कि कितने माइक्रोस्कोपिक लेवल से एक चीज को हमने उठाया है, और उस माइक्रोस्कोपिक लेवल की चीज को हमने ला करके आपकी आंखों के सामने दिखा रहे हैं कि भाई ये इस तरीके से, जस्ट फॉर योर सेक ऑफ योर अंडरस्टैंडिंग, कि आप उस चीज को उस लेवल के ऊपर समझ सके कि हम कहना क्या चाह रहे हैं और करना क्या चाह रहे हैं। सो नोइंग द स्टेट ऑफ द स्ट्रेस एट अ पॉइंट इनेबल अस टू कैलकुलेट द स्ट्रेस कंपोनेंट दैट एक्ट ऑन एनी प्लेन पासिंग थ्रू दैट पॉइंट। अब उस पर्टिकुलर पॉइंट से कोई भी चीज अगर गुजरती भी जा रही है तो हम क्या कर सकते हैं, इससे ये स्ट्रेसेस को फाइंड आउट कर सकते हैं। ये मैं आपको यहां समझा देता हूं कि ये क्या हुआ। ये हम कह रहे हैं कि ये एक छोटा सा पॉइंट था, उस पॉइंट के गिर्द हमने ये वो इलाज किस्म की जो चीज बनाई है, ये इलाज किस्म की चीज हमने ये बनाई, ठीक है, और उसके ऊपर हम अपने स्ट्रेसेस जो दिखा रहे हैं वो ये दिखा रहे हैं। हम कह रहे हैं कि ये स्ट्रेसेस हैं, लेट्स सपोज ये स्ट्रेसेस हैं, यहां हम कह रहे हैं कि ये शेयर एक्ट कर रही है, यहां हम कह रहे हैं कि शेयर एक्ट कर रही है। तो दिस वाज द गिवन स्टेट ऑफ द स्ट्रेस फ्रॉम, जो कि आपके पास नॉर्म थी। अब ये जो पॉइंट आपने लिया हुआ, इस पॉइंट पर अगर आप कहते हैं कि भाई मैं इस इंक्लाइन प्लेन के ऊपर बनाना चाहता हूं ये इस इंक्लाइन प्लेन के ऊपर, तो क्या होगा, या फिर आप कहते हैं कि मैं इस इंक्लाइन प्लेन के ऊपर बनाना चाहता हूं तो क्या स्ट्रेसेस होंगे, या आप कहते हैं कि मैं इस इंक्लाइन प्लेन के ऊपर बनाना चाहता हूं तो क्या स्ट्रेसेस होंगे, ठीक है, ये वाला ये तो किसी भी ये, अब ये सारे के सारे जो प्लेन है, दीज प्लेन आर पासिंग थ्रू दैट पर्टिकुलर पॉइंट, उस पर्टिकुलर पॉइंट में से गुजर रहे हैं, ये बात समझ में आ रही। तो हमारा करने का जो यहां मकसद है, ये जो हम यहां जाके बात कर रहे हैं, कि हम ये कह रहे हैं कि नोइंग द स्टेट ऑफ स्ट्रेस एट अ पॉइंट इनेबल अस, स्टेट ऑफ द स्ट्रेस एट अ पॉइंट ने हमें क्या किया, हमें इनेबल किया टू कैलकुलेट द स्ट्रेस कंपोनेंट दैट एक्ट ऑन एनी प्लेन पासिंग थ्रू दैट पॉइंट, दिस इन टर्न इनेबल अस टू फाइंड द मैक्सिमम स्ट्रेसेस इन बॉडी, ठीक है। जब आप इसके हर डिफरेंट ओरिएंटेशन के ऊपर स्ट्रेसेस को फाइंड कर सकते हैं, तो इसका मतलब ये होगा कि फिर आपने फाइंड करते चले गए। लेट सपोज आपने ऐसे 360 प्लेन थे और 360 प्लेन के ऊपर आपने स्ट्रेसेस को फाइंड आउट कर लिया। अब वंस यू हैव फाउंड आउट ऑल दो 360 प्लेन स्ट्रेसेस ऑन ऑल दो 360 प्लेन, देन यू कैन सी कि भाई कौन से प्लेन के ऊपर मेरे पास स्ट्रेसेस मैक्सिमम आए थे। तो ये देखने में तो आप देखने काफी मुश्किल काम लग रहा है कि आप 360 प्लेन के ऊपर प्लेन पहले चूज करें, उन प्लेन के ऊपर पहले, और उसके बाद आप स्ट्रेसेस को फाइंड आउट करें, एंड देन वंस यू हैव फाउंड आउट ऑल दो स्ट्रेसेस, देन यू विल स्टार्ट लुकिंग कि भाई कौन से प्लेन के ऊपर स्ट्रेसेस मैक्सिमम आ रहे थे। तो दिस इज एक मुश्किल लाइफ है। तो ये डेफिनेटली हमने लाइफ को आसान कराना भी, इंजीनियर के काम जिंदगी को आसान बनाना है ना, तो हमने क्या करना है, फिर हमने ऐसे मेथड ढूंढने जा रहे हैं जिससे जिंदगी आसान होगी और हम ऐसे प्लेन्स को बड़ी आसानी के साथ मालूम कर पाएंगे जहां के ऊपर मेरे पास स्ट्रेसेस जो होंगे वो मैक्सिमम। तो ये वो चीज थी जो हम आपको बताना चाह रहे थे, क्या वो प्लेन ए बी सी पॉइंट में से कट हो रहा है, प्लेन बी बी सी पॉइंट में से कट हो रहा है। अब ये प्लेन कैसे कट हो रहे हैं, ये ठीक है, ये वो उसी पॉइंट के ऊपर कट हो रहे हैं। अब उस पॉइंट के ऊपर हमने क्या करना चाह रहे हैं, हम स्ट्रेसेस को मालूम करने की कोशिश करना है। इसका मतलब ये कि हम यहाँ भी स्ट्रेसेस को फाइंड आउट करेंगे, हम यहाँ भी स्ट्रेसेस को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो हम कर सकते हैं, जरूरी नहीं कि हम हर उस प्लेन के ऊपर स्ट्रेसेस को फाइंड आउट करें, इट्स नॉट नेसेसरी, लेकिन हम उन स्ट्रेसेस को फाइंड आउट कर सकते हैं।
So to explain plane stress, we will consider the stress element shown in the x, y, z in figure A. ये जो एक element था जो हमने पहले भी आपको बताया, इसी element को हम consider कर रहे हैं, but as you know, this particular element is not in a plane state. ये एक three dimensional state के अंदर है. ठीक है. To understand this plane stress, हम पहले इसको लेकर के चल ले, ताकि आपने normally आपको जो इर्द-गिर्द में चीजें नजर आ रही हैं, वो three dimensional के अंदर में नजर आ रही हैं. उस three dimensional की चीज को लेकर के हम अपनी आसान चीज की तरफ चलेंगे. So in figure A, this element is infinitesimal in size. मैं बार-बार कह चुका हूँ कि एक infinitesimal in size है and can be sketched either as a cube, और ये sketch किया जा सकता है as a cube की तौर पे या फिर rectangular parallel pipe की तौर पर. So when the material is in plane stress in the xy plane, now this particular material जो कि आपके पास cube नजर आ रहा है, ये तीन plane में xyz plane पे, लेकिन on the contrary अगर आप इसको xy plane में ले रहे हैं, only the x and y faces of the element are subjected to stresses. And all stresses act parallel to the x-axis as shown in the figure. तो फिर क्या हो जाएगा? आप ये समझ लें कि आप सिर्फ एक साइड को ऊपर चला करके इसको देख पा रहे हैं. ठीक है? फिर आपको ये वाली फेस नजर आ रही है अगर आप इस साइड से देख रहे हैं. आपको या तो अगर आप इस साइड से देख रहे हैं तो फिर आपको ये वाली फेस नजर आ रही है. टॉप से देख रहे हैं तो फिर आपको then you will only be able to see one single plane. जैसे आपके सामने ये दीवार है तो इस दीवार पर आपको सिंपल एक प्लेन नजर आ रहा है. ठीक है. तो मैं अगर एक चीज को देख रहा हूँ सामने तो मुझे एक प्लेन नजर आ रहा है, तो मैंने वो उस पर्टिकुलर प्लेन को ले लिया है जिसके ऊपर आप देख रहे हैं कि ये एक्स है और ये वाई है. तो ये जो पर्टिकुलर फेस है, इस फेस को मैंने इसमें से ले लिया है और इसको मैंने शो करा दिया इन फिगर में. अब कंसीडर द डिफरेंशियल एलिमेंट इन फिगर वेयर द फेसेस ऑफ द एलिमेंट कोइंसाइड विद द कोऑर्डिनेट प्लेन. ठीक है. अब फेस टेक्स इट्स नेम फ्रॉम द कोऑर्डिनेट एक्सिस दैट इज नॉर्मल टू इट. अब फेस कैसे आता है? अब आपको पता है कि कोऑर्डिनेट एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये जेड एक्सिस है. तो हम कैसे इस फेस को नाम करेंगे? फॉर एग्जांपल अगर आप देखेंगे तो हम ये कह रहे हैं कि ये दिस इज द एक्स फेस. ये कैसे आ रहा है? एक्स फेस ऑफ द एलिमेंट इज परपेंडिकुलर टू द एक्स एक्सिस. ये एक्स एक्सिस है, एक्स एक्सिस पर जो परपेंडिकुलर है वो ये पर्टिकुलर फेस है. तो हम कहेंगे दिस इज द एक्स फेस. ओके, दिस इज एक्स एक्सिस था ये और ये एक्स फेस हो गया. अ फेस इज आल्सो कंसीडर्ड टू बी पॉजिटिव आर नेगेटिव डिपेंडिंग ऑन द डायरेक्शन ऑफ इट्स आउटवर्ड नॉर्मल. अब ये कैसा होगा? ये आउटवर्ड नॉर्मल इसका पॉजिटिव एक्स एक्सिस है, तो दिस वुड बी पॉजिटिव एक्स फेस. ऑन द कंट्री अगर आप ये देखेंगे तो ये फिर नेगेटिव एक्स एक्सिस की तरफ जा रहा है, तो फिर देन विल बी कंसीडरिंग दिस टू बी अ नेगेटिव एक्स फेस. ठीक है. सो इफ आउटवर्ड नॉर्मल पॉइंट्स इन द पॉजिटिव कोऑर्डिनेट डायरेक्शन द फेस इज पॉजिटिव. Conversely, if the outward drawn normal points in the negative coordinate direction, the face is negative. तो x face तो हो गए, अब x face में positive भी हो सकता है, x face में negative भी हो सकता है. तो ये फिर इस तरीके से आप लेकर के चलेंगे. So positive stresses act in the positive coordinate direction on the positive face of the element as shown in the figure. ये बात आप बहुत ज्यादा देख चुके होंगे कि पॉजिटिव फेस के ऊपर अगर पॉजिटिव डायरेक्शन है तो फिर पॉजिटिव स्ट्रेसेस कहलाएंगे. पॉजिटिव फेस के ऊपर अगर नेगेटिव डायरेक्शन है तो फिर नेगेटिव स्ट्रेसेस कहलाएंगे. ठीक है. जैसे हम कहते हैं ना, टू नेगेटिव मिलके एक पॉजिटिव मिल जाते बन जाते हैं. तो अगर ये नेगेटिव फेस के ऊपर नेगेटिव डायरेक्शन अगर आ रही होगी तो फिर पॉजिटिव. अगर आप ये देखेंगे दिस फेस इज नेगेटिव एंड दिस डायरेक्शन इज ऑल्सो नेगेटिव, सो एज अ रिजल्ट क्या होगा? ये जो आपका स्ट्रेस होगा ये पॉजिटिव स्ट्रेस आ गया. ठीक है जी. Note that this sign convention considers a tensile normal stress as positive and compressive stress as negative. हम ये यहाँ currently मैंने adopt किया है, उसमें ये किया है कि जो normal stress है उसको positive लिया. तो बाद book में आप देखेंगे कोई normal को negative लेता है और compression को positive लेता है. तो it depends upon the choice of the person. ठीक है. But मैं बार बार ये कहता हूँ कि जो एक दफा आपने sign convention adopt कर रहे हैं, do stick to that. ऐसा नहीं है कि आपने mechanics की किताब खोली तो और sign convention ले ली, सवाल की किताब खोली तो और sign convention ले ली. This will get you confused even. So to avoid that confusion, it is better to stick to one single sign convention, whatever suits to you. So the single subscript on the normal stress indicate the phase on which it acts. ठीक है. तो अगर ये single subscript अगर आप देख रहे हैं तो फिर ये बताता है किस phase के ऊपर act कर रहा है. तो अगर पहला subscript जो है वो phase बताता है और जो दूसरा subscript है वो इसको बताता है. The first subscript on the shearing stress. ये नॉर्मल स्ट्रेस के ऊपर हम सिंगल ही सबस्क्रिप्ट दिखा रहे हैं. बाजू का जब आप देखेंगे मैकेनिक सॉलिड में आप जाएंगे तो आप देखेंगे दो स्क्रिप्ट सिग्मा एक्स एक्स नजर आ रहा होगा. ये जो सिग्मा एक्स है इसके बजाय आपको सिग्मा एक्स एक्स नजर आ रहा होगा. इसका मतलब ये होगा कि फर्स्ट सबस्क्रिप्ट बता रहा है फेज और सेकंड सबस्क्रिप्ट बता रहा है डायरेक्शन. इसी तरीके से अगर आप शेयर में देख रहे हैं तो टा एक्स वाई, तो फर्स्ट सबस्क्रिप्ट शोज द फेज ऑन विच दिस पर्टिकुलर शेयरिंग स्ट्रेस इज एक्टिंग एंड द सेकंड सबस्क्रिप्ट जो वाई है दिस शोज द डायरेक्शन कि वो शेयर जो है वो किस डायरेक्शन के अंदर लग रहा है.
ठीक है, तो ये मैंने यहाँ एक्सप्लेन भी कर दिया, आपकी समझ में आ गया। तो थोड़ा सा मैं क्विक हो जाऊंगा। सो इन अ ट्राइंगल स्टेट ऑफ स्ट्रेस ईच फेस ऑफ एन एलिमेंट इज जनरली सब्जेक्टेड टू थ्री स्ट्रेसेस। तो यहाँ अगर आप देखेंगे तो एक्स, वाई और फिर जेड, तीन तरह के फेसेज आपको नजर आएंगे, तो तीन स्ट्रेसेज आपको हर फेस के ऊपर नजर आ रहे हैं, ठीक है। सो फॉर एग्जाम्पल द नॉर्मल स्ट्रेस इज सिग्मा एक्स एंड द शियर स्ट्रेस इज टा एक्स वाई एंड टा एक्स। तो अब आपको समझ में आ रही है कि सिग्मा एक्स एक्स इज द नॉर्मल स्ट्रेस ऑन द एक्स फेस इन द एक्स डायरेक्शन, टा एक्स वाई इज द शेयरिंग स्ट्रेस ऑन द एक्स फेस इन द वाई डायरेक्शन, टा एक्स जेड इज द शेयरिंग स्ट्रेस ऑन द एक्स फेस इन द जेड डायरेक्शन। तो ये मैंने एक फेस के ऊपर एक ही चीज बोल दी है, तो बाकी चीजों की तरफ मैं नहीं जाऊंगा कि फिर ये जेड पर क्या होगा, उसके ऊपर क्या होगा। तो ये सब चीज करने के बाद समरी ऑफ साइन कन्वेंशन, ये जो हमने सारी साइन कन्वेंशन बयान की उसकी समरी है ये, और वो समरी ये है, ठीक है। तो शेयरिंग स्ट्रेस के दो सब्सक्रिप्ट हैं, ये भी मैं आपको सारा बता चुका हूँ कि टा वाई एक्स और टा वाई एक्स जो है वो नॉर्मली एक दूसरे के बराबर होते हैं, ठीक है। ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी कि सारे के सारे साइन कन्वेंशन है। जब ये सारे साइन कन्वेंशन लिख जाए तो फिर इसको नॉर्मली आप किस फॉर्म में लिखेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। तो शेयर स्ट्रेस इज पॉजिटिव व्हेन एक्स इन अ पॉजिटिव फेज, ये मैं बता चुका हूँ कि दोनों अगर पॉजिटिव फेज के ऊपर है तो आप पॉजिटिव लेंगे, नेगेटिव पॉजिटिव फेज पे नेगेटिव डायरेक्शन के अंदर है तो फिर आप उसको नेगेटिव ले रहे होंगे। तो अब हम आ जाते हैं ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ प्लेन स्ट्रेस की, कैसे हमने प्लेन स्ट्रेस को ट्रांसफॉर्म करना है, ठीक है। तो इससे पहले हम एक छोटा सा यहाँ ब्रेक ले लेते हैं ताकि हमारे पास जो है वो सीक्वेंस जो है वो थोड़ा सा ब्रेक होता रहे और आपके पास भी थोड़ा सा रेस्ट करने का टाइम हो।